इसको जानते हो आप? ये किसका पेड़ है? क्या आपने इसके लिए कभी खाया है? आपके यहाँ क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ इसके लिए सूरन बोला जाता है। इस प्रकार से इसके पत्ते होते हैं। वह अधिकतर जो हमारी मेड़ होती है खेतों की, वहाँ आसपास लगे रहते हैं। निकलता है कंद, उस कंद को पका करके खाया जाता है या उबेल करके उसको बनाया जाता है। उसके बाद में स्पेशल बहुत ही टेस्टी बनता है और एक प्रकार की जड़ी बूटी मानी जाती है। तो क्या आपके यहाँ इसकी खेती होती है? हमारे यहाँ होती है।